यहाँ पे एकत्रित कर लिए। अब मैं आपको बताता हूँ ये काढ़ा पकता कैसे। सबसे पहले करना क्या है कि ये टोपिया ले लेना है और गैस के पास में गैस को चालू कर लेना। चालू करने के बाद में इसको यहाँ पे रख दो और इसके ऊपर आधा गिलास पानी डालने के बाद भी करना क्या है, इसकी थोड़ी सी रफ्तार बढ़ा देंगे। जैसे ही पानी गया जल्दी गर्म हो जाएगा। अब इसके अंदर लाइन बाई पहले चाय पत्ती डाल देना है। अब चीनी डाल दीजिए। मैं इसको बिना कूटे डाल देता हूँ। डाल दी। अब इसके अंदर जो ये लौंग है और काली मिर्च है, इस काली मिर्चों को इसके अंदर डाल देते हैं। तुलसी के पत्ते हैं तो इनको भी आप कूट कर डाल सकते हो, तोड़ कर डाल सकते हो, आपकी इच्छा वैसे डाल सकते हो। और जो ये नमक बचा है पर नमक को डाल देते हैं पूरे। अब करना क्या है, इसको हिला लेना है। अब इसको लगातार 3-4 मिनट तक अपन को ऐसे हिलाते रहिए। अगर 2-3 मिनट तक तो इसको गर्म होने दीजिए। 2-3 मिनट में होगा क्या है, इसके अंदर जो जितनी सामग्री, जितनी जड़ी बूटियां डाली हुई है वो सारी की सारी मिक्स होकर अपना जो असर होती है, अपनी शक्ति होती है, इस पानी के साथ में प्रभावित कर देगी, जिससे ये जो काढ़ा है वो तैयार हो जाएगा। दोस्तों ये ऐसा काढ़ा है जो ऋषि मुनि होते थे, पहाड़ों में तपस्या करते थे, उनके पास में दवाएं वगैरह लेने की कोई भी सामग्री उपलब्ध नहीं थी, लेकिन ये जो जड़ी बूटियां होती है, काली मिर्च, धनिया, ये सभी पहाड़ों में उगे हुए रहते थे, तुलसी के पत्ते, तो इनको वो गर्म करके क्या करते थे, ऐसे काढ़ा बनाकर पीते थे। ये जो काढ़ा है भाइयों, यह विदेशों के अंदर लाखों रुपए में बिकता है। उन विदेशियों ने क्या करा कि इस काढ़े का नाम दे दिया अपने अंग्रेजी के अंदर कुछ अलग है, लेकिन हमारे यहाँ पे राजस्थान के अंदर और भारत के अंदर ऐसी दवाइयाँ एकदम निःशुल्क मिलती है पौराणिक काल की। तो भाइयों ये गर्म हो चुका है। अब आपको करना क्या है, इसको कर देना बंद। और जो ये गिलास है इसके अंदर आपको यहाँ पर इसको रखना है और ये जरिया इसके ऊपर रख लेते हैं, इसको यहाँ पर रख देते हैं। अब इसको इसके अंदर छान लेते हैं। तो भाइयों ये काढ़ा तैयार हो चुका है। देख लीजिए आप इसका कलर कैसा हो रहा है, एकदम गेड़ा ब्लैक एंड रेड, रेड ब्लैक दोनों घेरे मिक्स हो चुके हैं इसके अंदर। ये काढ़ा पीने में आपको जरूर थोड़ा सा एकदम थोड़ा सा मतलब मान लीजिए 100% में से 2-3% कड़वा लग सकता है,
लेकिन ये ऐसा काढ़ा है, आप इसको एक बार, सिर्फ एक बार पी लेना, आंख मीच कर आपकी जुकाम हाथों हाथ गायब हो जाएगी। तो भाइयों, ये वीडियो आपको कैसा लगा, लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और घंटे के निशान को जरूर दबाना, ताकि हमारे ऐसे नए वीडियो है आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से संबंधित, सनातन धर्म से संबंधित, आपको समय समय पर मिलते रहे। जय श्री राम, जय सनातन।